अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर नहीं करूंगी। आज मेरे पास जो नुस्खा है ना, ये खांसी का है और ये आजमूदा नुस्खा है। सदियों से हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। ये खांसी के लिए बेहद मुफीद है। हमारे घर में जब बच्चों को खांसी होती है तो हम यही बना के देते हैं। इसके लिए हमने 3 टेबल स्पून लेना है अदरक का जूस। अदरक को पहले हमने अच्छे तरीके से कश कर लेना है और फिर इसका जूस निकाल लेना है। और 15 से 20 काली मिर्चें हमने मोटी पीस के डालनी है इसके अंदर, पाउडर नहीं डालना, और फ्रेश पीसनी है। और 6 से 7 चम्मच हमने इसके अंदर डालना है खालिश से हमने शहद लेना है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे तो एक सिरप सा बन जाएगा। हाफ टेबल स्पून हम बच्चों को दे सकते हैं दिन में, और 1 टेबल स्पून बड़ों को। इसमें जो हमने काली मिर्चें डाली हैं ना, वो सांस की नालियों में फिल्टर जैसे काम करता है ना, पानी साफ करने के लिए। वो सांस की नालियों को हमारियों को साफ करेगी।